दर्द हो रहा है कंधे में। कंधे में भी हाँ, अभी जल्दी से हुआ या पहले से ही है? 2-3 साल से। चलो ठीक है। तो सांस को छोड़ दो, बॉडी को लूज, हाथ गर्दन के नीचे, सांस लो, सांस लेके छोड़ दो, लूज लिया। सामने देखो, हाथ नीचे करो, सामने देखो, लूज लूज। बस छोटा मूवमेंट कर दो, होगा ठीक नहीं? अभी तो कुछ नहीं लग रहा है इससे।